हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? मेरे इस ब्लॉग में आपका तहे दिल से स्वागत है। मैं 4-5 दिन से ब्लॉग नहीं बना पाई क्योंकि मेरी तबीयत थोड़ी इधर ज़्यादा ख़राब हो गई थी। आप लोगों को जो मैंने ब्लॉग दिया था उसके बाद थोड़ी तबीयत बिगड़ गई थी, फीवर बहुत ज़्यादा आ रहा था, तो फुल रेस्ट पे थी। और राहुल ने भी मना कर दिया था कि नहीं, कोई ब्लॉग वगैरह नहीं बनाना। वैसे मैं शॉर्ट वीडियो लगातार डालती रही हूँ आप लोगों के लिए, राहुल की चोरी से। तो गले में मेरी ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई थी, तो उसकी वजह से मैं आप लोग के पास नहीं आ पाई। आज सुबह से ही मुझे कुछ अच्छा फील हो रहा है, अच्छा लग रहा था। और मैं पूजा भी ठीक से नहीं कर पा रही थी। 4-5 दिन हो गया मैं घर से बाहर भी नहीं निकल पाई हूँ। कोई फूल नहीं, कोई माला नहीं, मेरे पास कुछ नहीं था। और राहुल हैं, वो सुबह निकलते हैं, रात को 9 बजे 10 बजे आते हैं, तो वो घर का सामान भूल जाते हैं, उनको याद नहीं रहता है लाना। तो इस वजह से जो भी मेरी श्रद्धा है, मैं उस श्रद्धा से बस माता रानी की पूजा कर लेती हूँ। अब जा रही हूँ पूजा करने, और पूजा करके फिर राहुल की चाय बनाऊँगी। आज मेरा भी मन है चाय पीने का, और उसके बाद मैं आपसे आगे मिलती हूँ। तब तक आप लोग मेरे ब्लॉग में बने रहिए। चलिए फ्रेंड, आपको राहुल से मिलवाऊँ, जिम्मी से मिलवाऊँ। बाबू, चाय। गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग। क्या मीटिंग चल रही है या फ्री हो? मीटिंग चल रही है या फ्री हो? ऑफिस का काम करो। बेटू, गुड मॉर्निंग। आज मेरा बच्चा बहुत सुबह ही उठ गया है। 6 बजे इनके भाई उठे हैं, भाई को काम करना था, तो ये भी उठ गई हैं। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। उठ जाइए, सबको गुड मॉर्निंग बोल दीजिए ना, सबको गुड मॉर्निंग बोल दीजिए ना रानी बेटी। मेरी आवाज़ बहुत डैमेज हो गई है फ्रेंड, और मैं अभी आज मैं चाय पीने के मूड में हूँ। राहुल के साथ चाय पीऊँगी, और उसके बाद मैं अदरक वाला कहवा बनाऊँगी, जो गुड़ और अदरक मिला के वो कहवा बनता है हमारे बिहार में। आज मैं वो बनाऊँगी, और वो मैं आपको चलिए दिखाती हूँ कैसे बनता है। तो फ्रेंड्स, मैं जा रही हूँ अपने लिए कहवा बनाने। कहवा क्या है ये देखिए। कहवा के लिए गुड़ ये मैंने कूट के रख लिया है, और ये इतना अदरक लिया है, और ये करीब 2 चुटकी के लमसम में काली मिर्च ली है, और शुद्ध घी। ये खांसी में बहुत राहत देता है। जिस तरीके से मेरे सीने में दर्द है, गले में दर्द है, और रात को खांसी बहुत ज़्यादा मुझे आ रही है, तो खांसी की दवा मैं नहीं ले रही हूँ, मैं 2 टाइम इसी को ले रही हूँ। तो आपको बताती हूँ कि ये बनता कैसे है। जब भी कहवा बनाना हो, डायरेक्ट घी बर्तन में न डालें, पहले थोड़ा सा पानी डाल लें, करीब आधा कप से भी कम। पानी डालने का ये रीज़न है कि अगर आप बर्तन में घी डालेंगे, घी डालने के बाद आपको गुड़ डालना है, अदरक डालना है, काली मिर्च डालना है, तो अगर आप इसमें डालेंगे ना तो ये कड़ा हो जाता है, और हमको लिक्विड चाहिए, हमको थोड़ा सा मुलायम चाहिए ताकि खाएं तो गले में कुछ लगे। और गुड़ घी में जल्दी घुल नहीं पाता है, वो एक गुड़ पट्टी होती है ना, वो उस टाइप का हो जाता है। तो पानी डाल दिया मैंने, पानी गर्म हो गया है। अब इसमें करीब 2 चम्मच, क्योंकि हमको घी चाहिए, 2 चम्मच के लमसम में मैं घी डाल रही हूँ। और इसी पानी में ये गुड़ डाल देंगे, अदरक डाल देंगे, और काली मिर्च डाल देंगे। आप इसमें तुलसी का पत्ता भी डाल सकते हैं, मेरे पास तुलसी का पत्ता है नहीं, पौधा है लेकिन सूख गया है। और बस हमें थोड़ा सा गैस को कम करती हूँ, इसी में धीरे धीरे थोड़ा सा गैस को कम करके धीरे धीरे इसी में हमको पका लेना है इसको। ये गाइस, जब भी खाना है आपको, तो अगर आपको पानी पीने की आदत है कि आप कुछ भी खाते हैं तो पानी पीते हैं, इसके साथ आप पानी बिल्कुल ना पिए। पानी अगर आपको पीना है, पहले हल्का कुनकुना पानी गर्म कर लें, और गर्म करके आप पहले पानी पी लें। इसको खाने के करीब 1 घंटा तक आपको कुछ भी नहीं लेना है। अगर आपको गले में राहत चाहिए तो आपको कुछ भी नहीं लेना है।
तो इसका फ़ायदा होता है। मुझे इसकी वजह से बहुत राहत मिला है। और मेरे साथ एक प्रॉब्लम है कि मुझे जब भी कोल्ड होता है ना, तो ये लंबा खींचता है, कोई दवा काम नहीं करती। यही कंडीशन होती है जो अभी हुई है ना, यही कंडीशन होती है। मैं कोल्ड से बहुत डरती हूँ। और बीमारियाँ हो तो वो जल्दी ठीक हो जाती है, पर मेरा कोल्ड जल्दी सही नहीं होता। आवाज़ की दशा देख रहे हैं, तो बोलने में भी दर्द होता है। और कोल्ड की वजह से मेरे पार्लर भी मेरा बहुत डिस्टर्ब हो जाता है, लंबे समय तक के लिए बंद हो जाता है, क्योंकि ये बड़ा परेशान करता है मुझे। तो इसको अपन पका लेते हैं और हल्का ठंडा करके, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं और बहुत ज़्यादा ठंडा भी नहीं। जब ये हल्का कुनकुना रहता है ना, तभी आप इसको खाएं। दिन में नहीं खा सकते हैं। अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम आपको खांसी वाली है, रात को खाना वगैरह खाने के बाद जब आपको बिस्तर पे जाना है, उस समय इसको बना लें। बिस्तर पे जाएं, पानी वहाँ पास में रख लें और इसको बना लें, और जब हल्का ये कुनकुना रहता है खा लें। खा के करीब 1-1.5 घंटा ऐसे भी हम लोगों का समय बीत जाता है। देखिए बन गया, हो गया है। और इसको 1 मिनट मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, ये देखिए, ये इस तरीके का लिक्विड चाहिए। देख पा रहे हैं आप? ये देखिए, गुड़ है, फ़ायदा करेगा। घी है, गले के लिए फ़ायदा करेगा। काली मिर्च फ़ायदा करेगा। अदरक फ़ायदा करेगा। इस समय आप आराम से ले सकते हैं। तो बनाएं, खाएं। और मुझे हल्का फीवर लग रहा है, हो सकता है मैं पार्लर आज भी ना जा पाऊँ, नहीं निकल पाऊँगी, कंडीशन नहीं लग रही है निकलने वाली। तो इसको खा के और मैं आराम करूँगी, और फिर मिलती हूँ मैं आपसे अगले ब्लॉग में। तो मेरे लिए दुआ कीजिएगा, मैं जल्दी से ठीक हो जाऊँ, आप लोगों के सामने आ जाऊँ, पार्लर अपना खोल सकूँ। तो वैसे भी आप लोगों से मिलने के लिए मैं बहुत बेचैन थी, ब्लॉग नहीं बना पा रही थी बिल्कुल भी। आज मुझे बहाना मिला, राहुल ने कहा कि चलिए ठीक है बना लीजिए। तो मिलती हूँ मैं नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, अपने परिवार का ख्याल रखिए, अपने हेल्थ का ख्याल रखिए, और मेरे लिए दुआ कीजिएगा मैं जल्दी से ठीक हो जाऊँ और पार्लर जा सकूँ, आप लोगों के लिए ब्लॉग बना सकूँ, अच्छे अच्छे वीडियो बना सकूँ, अच्छी अच्छी रील बना सकूँ। तो फिर मिलते हैं अगले ब्लॉग में। बाय, टेक केयर।